नमस्कार दोस्तों। आज हम लोग बात करेंगे मैकबेरी कफ एंड कोल्ड सिरप के बारे में। बहुत ही अच्छी कंपनी का सिरप है, बहुत अच्छा काम करता है। मैकबेरी सिरप का इस्तेमाल सूखी खांसी के लिए किया जाता है। ये मैकलोड्स कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसकी प्राइस की बात करें तो ये 31 MRP का है। 100 ml की आती है। इसमें एंटी एलर्जिक भी मिला हुआ है, सर्दी खांसी दोनों के लिए काम करता है। शुगर फ्री भी रहती है, शुगर मरीज भी इसका यूज कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा सिरप है, बेस्ट सिरप है। कफ सिरप, सर्दी जुकाम हो तो इसे ले सकते हैं। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें और साइड इफ़ेक्ट होने पर डॉक्टर से ज़रूर मिलें। धन्यवाद। थैंक यू।